الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بار نمبر 15 سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 18 19 اور 20 تین آیات میں نے تلاوت کی ہے ان آیات میں اللہ رب العزت نے دو قسم کے انسانوں کا تذکرہ فرمایا ہے نمبر 1 طالبین دنیا اور نمبر 2 طالبین آخرت نمبر 1 جو دنیا کے طالب ہیں نمبر 2 جو آخرت کے طالب ہیں دنیا کا طالب اور آخرت کا طالب کسے کہتے ہیں آسان لفظوں میں اس کا مطلب یہ سمجھیں جو شخص دنیا میں جیتا ہے دنیا کے لیے جو شخص دنیا میں جیتا ہے جینے کے لیے یہ طالب دنیا ہے اور جو شخص دنیا میں جیتا ہے مرنے کے لیے یہ طالب آخرت ہے بعض لوگوں کا دنیا میں جینے کا مقصد صرف جینا ہوتا ہے اور بعض لوگوں کا دنیا میں جینے کا مقصد مرنا ہوتا ہے جب انسان جیتا ہے جینے کے لیے تو اس کے جینے کا انداز اور ہوتا ہے اور جب جیتا ہے مرنے کے لیے تو اس کے جینے کا انداز اور ہوتا ہے دو قسم کے طبقوں کا اللہ رب العزت نے تذکرہ فرمایا ہے میں تھوڑا سا ان دونوں طبقوں میں فرق عرض کرتا ہوں تاکہ مزید بات ہمیں سمجھ آئے جو شخص دنیا میں جیتا ہے جینے کے لیے ان کی ہر وقت کی فکر اور تمنا یہ ہوتی ہے کہ میں نے کس کس سے کیا کیا لینا ہے اور جو جیتا ہے مرنے کے لیے ان کی ہر وقت کی فکر یہ ہوتی ہے کہ میں نے کس کس کو کیا کیا دینا ہوتا ہے طالب دنیا کی فکر ہے کہ میں کس کس سے کیا لے سکتا ہوں اور طالب آخرت کی فکر یہ ہے کہ میں کس کس کو کیا دے سکتا ہوں اب یہ بات سمجھنے کو مشکل نہیں ہے دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جن کی 24 گھنٹے کی فکر یہ ہے کہ جس سے میں نے کچھ لینا ہے وہ رہ نہ جائے اس کے لیے خاندان کے تعلق توڑنا پڑے اس کے لیے قتل کرنا پڑے قتل ہونا پڑے اس کے لیے جیل جانا پڑے جیل بھجوانا پڑے اس کے لیے بڑے سے بڑا مار کر رہنا پڑے بس یہ فکر ہے کہ جس سے میں نے لینا ہے میں اسے کیسے لے سکتا ہوں اس پر کبھی روڈ بلاک ہوتے ہیں کبھی احتجاج ہوتے ہیں کبھی جلوس نکلتے ہیں یہ ساری جنگیں اس بات کی ہیں کہ ہمارے حقوق یہ ہیں ہمارا حق یہ ہے ہم اپنا حق لے کر رہیں گے کبھی آپ نے کوئی احتجاج سنا یا دیکھا ہو کہ لوگ کہیں جی ہمارے ہم نے فلاں کا دینا تھا اور ہم سے نہیں دے رہا کبھی آپ نے دیکھا ہو یہ لڑائی تو ہوتی ہے کہ اتنی بجلی ہمارا حق تھا ہمیں نہیں مل رہی کبھی یہ لڑائی لڑی ہو کہ بجلی کا بل دینا تھا اور ہم دو بار گئے اور وعدہ والے وصول نہیں کر رہے یہ لڑائی نہیں ہوتی تو طالب دنیا اور ہے اور طالب آخرت اور ہے طالب دنیا وہ ہے جو یہ سوچتا ہے کہ میں نے کس کس سے کیا کیا لینا ہے
और तालिबे आज़म सोचता है कि मैंने किस किस को क्या क्या देना है। अगर हमने किसी से कुछ देना है और इस दुनिया में न ले सके अल्लाह मौत के बाद दिलवाए, और अगर हमने किसी को देना है और हम नहीं दे सके तो मौत के बाद अल्लाह दिलवाएगा। क़यामत के अंदर माल नहीं है, वहाँ दौलत नहीं है, वहाँ दराहम दिनार नहीं है, सोना और चांदी नहीं है, वहाँ करेंसी और पैसे नहीं है, वहाँ सिर्फ और सिर्फ अमाल होंगे। अगर दुनिया से किसी दुनिया में किसी से हमने कुछ लेना है और ना ले सके तो अल्लाह उसके अमाल हमें दिलवा देंगे, हमारे पर कुछ दिलवा देंगे। और अगर हमने देना है और ना दे सके हमारे लिए अमाल अल्लाह उसको दिला देंगे और उसके हमारे पर अल्लाह हमें दिलवाएंगे। अब आप बताओ कितना नुकसान और खसारे की बात है। हमें इस बात का इंतजाम करना तो चाहिए कि जिससे हक लेना है ले, लेकिन इसके लिए लड़ना, इसके लिए झगड़ना, कत्लो गारत करनी और खानदानों को बर्बाद करना ये बहुत बड़ी नादानी, हमाकत और बेवकूफ़ी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हक पर होते हुए भी लड़ाई और झगड़ा छोड़ दे अल्लाह उसको क़यामत के दिन वस्तुल जन्नत की नेमत अता फरमाएंगे। हक है लेकिन लेता क्यों नहीं कि लड़ाई है, लड़ाई की वजह से हक को छोड़ दिया है, अल्लाह इसको क़यामत के दिन जो जन्नत का दरमियाना बेहतरीन तबका है अल्लाह इसको वो अता फरमाएंगे। हदीस मुबारक में है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन से, तुम बताओ तुम्हारे यहाँ गरीब का माना क्या है। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, जिसके पास दौलत माल सोना और चांदी जायदाद ना हो ये गरीब है, पर मैं गरीब ये नहीं है। गरीब वो है कि जिसके पास अमाल मौजूद है, क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में आए और एक शख्स की बात कहे कि या अल्लाह इसने मुझे गाली दी थी, अल्लाह इसका नेक अमल उसको दे दे, अल्लाह इसने मेरी हिम्मत की थी नेक अमल अल्लाह इसका उसको दे दे, अल्लाह इसने मेरी इज्जत मजरूह की थी अल्लाह इसके नेक अमाल उसको दे दे, वो और अपने हकूक का मुतालबा करे इसके नेक अमाल ख़त्म हो जाए अल्लाह उसके अमाल पर इसको दे। पर मैं गरीब ये है जो अमाल लेकर गया था लेकिन दूसरों के हकूक के मुतालबे में अमाल नेक चले गए, उनके अमाल पर इसकी गर्दन पे डाल दिए गए, वो जन्नत में गया और ये जहन्नम में गया। अमाल होने के बावजूद भी जहन्नम में जाए तो गरीब ये शख्स है। हम बहुत सारे दीनदार लोग इसका अहतमाम नहीं करते, मस्जिद में आए हैं बाहर निकले हैं अपनी जूती गुम हो गई किसी की पहन लेंगे, भाई आपकी जूती गुम हो गई तो किसी की जूती क्यों पहनते हो, नंगे पाँव घर जाओ, नंगे पाँव घर जाना आसान है, क़यामत के दिन जूती के बदले में अमाल देना मुश्किल है। हम अगर किसी का पर गए हैं हमारी चीज़ चली गई है हम दूसरे की उठा लेते हैं, हम दूसरे की चीज़ क्यों उठाएं, अपने नेक अमाल पर बात क्यों करें, किसी के अमाल बर्द अपने खाते में क्यों डालें, हमें से बहुत ज़्यादा बचना चाहिए। एक तालिबे दुनिया है और एक तालिबे आखिरत है। तालिबे दुनिया की फिक्र ये है कि मैंने दुनिया में किस किस से लेना है रहना जाए, और तालिबे आखिरत की फिक्र क्या है मैंने किस किस को देना है वो रहना जाए। तालिबे दुनिया लेने की फिक्र करता है और तालिबे आखिरत अपने जिम्मे जो हकूक है उसके देने की बात करता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत में इन दोनों किस्म के तबकों का तस्करा फरमाया है कि बाज तालिबे दुनिया है और बाज तालिबे आखिरत है। और दूसरा इनमें फर्क क्या है, ये दुनिया का तालिब है वो ये सोचता है कि अगर मैं मर गया मेरे मरने के बाद मेरी औलाद का क्या बनेगा, मेरी मौत के बाद मेरी औलाद कहाँ से खाएगी, मेरी मौत के बाद मेरी औलाद कहाँ ठहरेगी, मेरी मौत के बाद मेरी औलाद का मुस्तकबिल क्या होगा। और तालिबे आखिरत सोचता है कि जब मेरी औलाद मर गई तो मेरी औलाद का क्या बनेगा। तालिबे दुनिया की फिक्र क्या है, मेरी औलाद का मुस्तकबिल क्या होगा। तालिबे आखिरत की फिक्र क्या है कि जब मेरी औलाद मर गई तो इनकी कब्र आखिरत हशर का क्या बनेगा। यही वजह है आदमी स्कूल में बच्चा बड़ी खुशी से और जल्दी भेज देता है, क्यों, ये पढ़ेगा इंजीनियर बनेगा, ये पढ़ेगा डॉक्टर बनेगा, ये पढ़ेगा प्रोफेसर बनेगा, ये पढ़ेगा कैप्टन बनेगा, ये पढ़ेगा अच्छे ओहदे पे चला जाएगा, मैं शायद मर जाऊं मेरे मौत के बाद इसकी आखिरत
दुनिया सवर जाएगी और दुआएं देगा और अब तेरे बड़ा अच्छा काम किया था और मदरसे में क्यों नहीं भेजता, और समझता है कि मदरसे का पढ़ा हुआ डॉक्टर नहीं बनता, मदरसे का पढ़ा हुआ वकील नहीं बनता, मदरसे का पढ़ा हुआ उसका जेन है इंजीनियर नहीं बनता, इसकी दुनिया का क्या बनेगा, ये मेरी मौत के बाद मेरी कब्र पे लानत भेजेगा, मेरे अब्बे मेरी दुनिया नहीं बनाई। और जो तालिब आखिरत है वो स्कूल की बजाय मदरसे को तरजीह देता है, उसके सामने अगर 70 साल की दुनिया है तो अब्दुल आबाद की आखिरत भी है, उसको पता है कि जब ये मेरा बेटा जहन्नम में अमाल बद की वजह से जाएगा तो यही बेटा अल्लाह से अर्ज करेगा, अल्लाह मेरे इस माँ और बाप को दुगना अजाब दे, इन्हें दीन की तालीम नहीं थी, आज मैं जहन्नम में चला हूँ, अगर ये दीन पढ़ा लेते आज मैं जन्नत में चला जाता। वो समझता है अगर मेरे बेटे ने तो दीन न पढ़ा ये खुद भी जहन्नम में जाएगा और मुझे भी जहन्नम में घसीट लेगा, इसलिए वो आखिरत की फिक्र करता है। तो तालिब दुनिया कौन है, वो ये समझता है मेरी मौत के बाद मेरी औलाद का क्या बनेगा, और तालिब आखिरत समझता है जब मेरी औलाद बन जाएगी तो मेरी औलाद का क्या बनेगा। और आज यही फिक्र और गम हर बंदे को खाया जा रहा है, मेरा मुस्तकबिल मेरी आखिरत, मेरा मुस्तकबिल मेरी दुनिया, मेरा मुस्तकबिल मेरी दुनिया क्या बनेगा, और बाप अपनी औलाद की आखिरत को ज़बह कर देता है सिर्फ इसलिए कि मेरे बेटे की दुनिया पर बर्बाद ना हो जाए। हालांकि ये बात बिल्कुल बजा है, जब आदमी अल्लाह के लिए खुद को पेश कर देता है अल्लाह उस बंदे की दुनिया कभी भी खराब नहीं फरमाते, अल्लाह उस बंदे की दुनिया कभी भी तबाह नहीं करते। हमें एक बात का ताज्जुब होता है, आप सियासी पार्टी के लिए आप 2 दिन की जेल काटे और आपका मुकाम बढ़ जाए, अल्लाह के लिए काटे और मुकाम गिर जाए, ये कैसे हो सकता है। आप किसी सियासी लीडर के लिए कुछ मुशक्कत बर्दाश्त करें वो आपके मनसब का ख्याल करे, अल्लाह के लिए मुशक्कत बर्दाश्त करे अल्लाह ख्याल ना करे, बताओ ये कैसे हो सकता है, हमारी समझ से बाहर है। मैं एक बात वैसे दरमियान में आई तो इसको समझाने के लिए कह रहे हैं, इधर फिक्र फितर के बाद मंडी बावर्तीन के इलाके का मेरा निजी घर सा सफर था, तो कुछ लोग बैठे थे, हर मौके पर कोई ना कोई बात कर देते हैं, और मुझे उसमें एक काले जैसे बात चल पड़ी, फिर साहब फरमाने लगे कि मौलाना साहब बाज लोग कहते हैं कि आप एजेंसी हैं, मेरी आदत है मैं जातियात के वाले से बहुत ज़्यादा न सफाई देता हूँ न परेशान होता हूँ, परेशान होंगे तो सफाइयाँ देंगे ना, जब परेशान होंगे तो सफाइयाँ देने की जरूरत क्या है। मैंने कहा मैं इससे तो बहस नहीं करता मैं एजेंसी का हूँ या नहीं, लेकिन आपके पास कोई दलील हो तो पेश फरमाएं ताकि उस दलील का जायजा ले लेते हैं। उसने कहा जी जो कहते हैं कि आप एजेंसी के हैं उनकी दलील ये है कि आपके पास इतनी बड़ी गाड़ी कहाँ से आई है, हाँ मौलवी ये नहीं रख सकता एजेंसी ही देती है। मैंने कहा इसके अलावा कोई दलील हो इकट्ठे दलाल पेश करते ताकि मुझे बात कहने में बड़ी आसानी हो, तो कहता है कि बस यही बात है। मैंने कहा और है लेकिन आप उसका जिक्र भी फरमा रहे चखना चाहते हैं, इस एक का जवाब क्या बनता है तो दूसरी भी पेश कर लेंगे। मैंने कहा मुझे आप ये फरमाएं अगर कोई आदमी एजेंसी के लिए काम करे तो दुनिया की एजेंसियां उसे नवाजती हैं, कहा जी बिल्कुल। मैंने कहा अल्लाह के लिए काम करे अल्लाह नवाजते हैं, उसने कहा जी बिल्कुल। मैंने कहा अल्लाह की ताकत बड़ी है या एजेंसियों की बड़ी है, उसने कहा जी अल्लाह की बड़ी है। मैंने कहा फिर एजेंसी के लिए काम करेंगे वो छोटी सी गाड़ी देंगे, अल्लाह के लिए करेंगे तो बड़ी सी देंगे, तो बड़ी गाड़ी होना इस बात की अलामत है कि अल्लाह के लिए काम है, इस बात की अलामत नहीं छोटी सी एजेंसी के लिए काम है। मैंने कहा क्योंकि आपका दिमाग बहुत छोटा सा है इसलिए छोटी छोटी बातें सोचते हैं, अगर थोड़ा सा दिमाग वसी फरमाएंगे तो आप बड़ी बातें सोचते हैं। मैंने कहा जी और कोई दलील हो, कहते नहीं है तो हम सारी कहते हैं कि बातों में आपसे कोई नहीं जीत सकता, तो मैंने कहा वैसे ही मान लो। जब आप समझते हैं तो फटा जाने की जरूरत क्या है, 100 जूतियां भी खानी है 100 प्याज भी खाना है, तो आदमी वैसे ही बात कबूल कर ले तो हर जगह। मैं खैर सिर्फ ये समझा रहा था मन काल अल्लाह काल अल्लाह, जब आदमी अल्लाह के लिए काम करता है अल्लाह उसको दुनिया सवार देते हैं, आप दुनिया अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो अल्लाह दुनिया भी सवार देंगे अल्लाह भी सवार देंगे। ऐसा हो नहीं सकता है अल्लाह पाक के दरवाजे में, ऐसा मुमकिन नहीं है कि अल्लाह पाक इंसान के लिए ये रिज़्क की वसूलें पैदा न करे, ऐसा मुमकिन नहीं है। तो तालिबे दुनिया की फिक्र यह है मैं मर गया तो मेरी औलाद का क्या बनेगा, और तालिबे आखिरत की फिक्र यह है कि जब मेरी औलाद मर गई तो मेरी औलाद का क्या बनेगा। हमारे करीबी अजीज हैं उनकी बच्चियाँ FA BA MA, मैंने उनको तरगीब दी कि आप अपनी एक बेटी को मदरसे में दाखिल कराओ 4 साल का कोर्स कर ले,
अब बेटियां भी हमें जवाब देती हैं, बेटियां कि कागज पढ़ना गुनाह है। मैंने कहा मैंने गुनाह की बात नहीं की, मैंने तो कहा तुमने एमए बीए किया है, एक तीन चार साल का मदरसे का कोर्स भी कर लो। नहीं, आप ये बताएं कागज पढ़ना गुनाह है? मैंने कहा ऐसी फजूल सी बहस का फायदा नहीं है, ना कागज पढ़ना गुनाह है ना मदरसा गुनाह है। हुदूद शरीयत के मुताबिक तो कागज इबादत है, हुदूद शरीयत के खिलाफ हो तो मदरसे में गुनाह मिलते हैं। मसला तो शरीयत का है, मसला तो कागज या मदरसे का नहीं है ना, मसला तो ये है। खैर, मुझे कहने का चाह मुझे कहने लगी कि आखिर हमारा मुस्तकबिल भी है, अगर हम कागज न पढ़ के अपना मुस्तकबिल संवारें तो इसमें क्या हर्ज की बात है। मैंने कहा जिस मुस्तकबिल के लिए आपने 16 साल पढ़ा है, इस मुस्तकबिल की मुद्दत कितनी है? जिस मुस्तकबिल को संवारने के लिए आपने एमए किया है, उस मुस्तकबिल की मुद्दत क्या है? होने के इसकी मुद्दत क्या है? जब तक जिंदा है। मैंने कहा जब तक जिंदा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस उम्मत की औसत उम्र आखिरत की 60 से 70 साल है। औसत कोई 90 साल का है, कोई 40 साल का है, कोई 100 साल का है, कोई 20 साल का है, कोई 120 साल का है, कोई 5 साल का है। औसत उम्र इनकी बनती है 60 से 70। मैं 60 की बजाय आपकी उम्र को 70 मान लेता हूँ। इसका मतलब यह है कि 70 साल की उम्र को संवारने के लिए 16 साल आपने पढ़ा है। अगर 4 साल की उम्र में दाखिला लिया है, अब तो 4 साल के इंतजार कोई नहीं करता, 2.5-3 साल में 1 किलो का बस्ता करने पर लाभ देते हैं। अब बच्चा बोलने के काबिल होगा, इसको घर से निकालो और इसको स्कूल भेजो। अब तो 3 साल का होता जो मातंग आकर उसको स्कूल में भेजती है और उसको संभालने के लिए तैयार नहीं होती। अजीब बात यह है, आप ये कहते हैं कि बच्चियां मदरसे में भेजो, कहते हैं चौक से गुजर कर कैसे जाएंगी, और जब गाड़ी बैठ कर काले जाती है तो पर्दे का मसला नहीं। कुछ बयान के लिए औरतें भेजो सुनने के लिए आए, कहते हैं कि गुजारों में कैसे गुजरेगी, छापे के लिए गुजारों में घूमती रहे, उस पर कोई एतराज नहीं है। मदरसे में भेजो, सुबह बच्चे का उठना मुश्किल है, और निकर पहना के सर्दी में इसको स्कूटी पर बैठकर बैठा के स्कूल भिजवाए, इस पर कोई एतराज नहीं है। हम 5 साल तक मांगे तो बात समझ नहीं आती, और वह 3 साल का दे तो फिर भी बात समझ आ रही है। मैंने कहा चले 4 साल की उम्र में भी अगर पढ़ने के लिए गई हो, 16 साल तुमने पढ़ा तो 20 साल बने, 70 से 20 निकालो 50 रह गए। इसका मतलब यह है 50 साल का मुस्तकबिल संवारने के लिए तुम्हें 16 साल पढ़ना पड़ा है। ये बताओ कि कब्र के बाद की जिंदगी की कायल हो? उसने कहा जी बिल्कुल, सवाब पजाब होगा बिल्कुल। अशर की कायल हो? जन्नत जहन्नम की कायल हो? उसने कहा जी क्यों नहीं, हम मुसलमान हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है। मैंने कहा अच्छा फिर ये बताओ कि जो मौत के बाद आगे जन्नत और जहन्नम में जिंदगी है, इसकी मुद्दत कितनी है? 1000 साल, लाख साल, करोड़ साल, अरब साल, मुद्दत कितनी मुद्दत है? उसने कहा तो गैर मौजूद जिंदगी है। मैंने कहा फिर इसका मतलब अगर 50 साल का मुस्तकबिल संवारने के लिए 16 साल पढ़ना पड़ता है, तो गैर मौजूद मुद्दत वाला मुस्तकबिल संवारने के लिए कितने साल पढ़ना चाहिए, तुम खुद बताओ। ये भी मुस्तकबिल और वो भी मुस्तकबिल। मैंने कहा स्कूल वालों को जुल्म देखो, उनमें तुम्हारे 50 साल के 16 साल पढ़ाया है, और मदरसों वालों को कर्म देखो, तुम्हारा गैर मौजूद मुस्तकबिल के लिए 4 साल मांगे। तो वो तो सारे में 50 साल में 16 साल तुम्हें पढ़ाते हैं, और हम अपनी मुस्तकबिल के लिए तुम्हारे 4 साल मांगते हैं। ये 4 साल महंगे नजर आते हैं और 16 साल वो सस्ते नजर आते हैं। वजह क्या है? आंखों के सामने दुनिया है, आंखों के सामने आखिरत नहीं। एक तबका वो है जो तालिब दुनिया है, और एक तबका वो है जो तालिब आखिरत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तालिब दुनिया न बनाए, अल्लाह हमें तालिब आखिरत बनाए। इसकी भरपूर कोशिश करें, दुनिया में किसी को गाली न दे, अगर दी है तो माफी मांग ले। इसकी पूरी कोशिश करें, दुनिया में किसी पर ज्यादती न करें, अगर ज्यादती की है तो माफी मांग ले। दुनिया की जिल्लत आसान है और कयामत की जिल्लत बड़ी मुश्किल है। दुनिया की जिल्लत बहुत आसान है और हशर की जिल्लत बड़ी मुश्किल है। आज माफी मांगेंगे तो एक के सामने खलवत में, और कयामत की जब माफी होगी वो अरबों के इंसानों के सामने मैदान मशर में होगी। वो जिल्लत बहुत मुश्किल है। जो सादतमंद और खुशकिस्मत इंसान वो है वो जो दुनिया में अपनी जिल्लत को बर्दाश्त करे और आखिरत की जिल्लत से बचने की कोशिश करे। इस आयत में, इन आयतों में अल्लाह पाक ने दोनों का तस्करा फरमाया। जब तालिब दुनिया की बात की है, इतनी मुख्तसर और जामे गुफ्तगू की है कि इंसान कुरान की फसाहत कोशिश करता है। मन काना युरीदुल आजिलता अज्जलना
जो शख्स दुनिया के लिए जीता है वो कान खोल के सुने, वो कमाता है, वो मेहनत करता है, वो दौलत को जमा करता है, उसका ख्याल ये है मैं ज्यादा मेहनत करूंगा तो दौलत ज्यादा मिलेगी, मेरे पास दुनिया के फल ज्यादा होंगे तो दौलत ज्यादा मिलेगी, अकलमंद ज्यादा होगा तो दौलत ज्यादा मिलेगी, मेरी बरादरी के लोग ज्यादा होंगे तो दौलत ज्यादा मिलेगी। अल्लाह फरमाता है बात को समझे, मन कान आजिला हम असूल बयान करते हैं, जो दुनिया का तालिब है दुनिया के लिए जीता है इस बात को कान खोल के सुने, मन कान आजिला अजलाना मन नूरी हम दुनिया उसे देते हैं जिसे चाहते हैं और उतनी देते हैं जितनी चाहते हैं, ना इल्म के मुताबिक देते हैं ना ताकत के मुताबिक देते हैं ना अकल के मुताबिक देते हैं ना इंसान के जज्बे और बरादरी के मुताबिक देते हैं, उतनी देते हैं जितनी चाहते हैं और उसको देते हैं जिसको चाहते हैं। अब इस पर जितनी मेहनत इंसान करे इसका माना ये नहीं है कि मेहनत करनी छोड़ दे, लेकिन ये जिन बनाए कि मेरी मेहनत पर दुनिया नहीं है मेरे असबाब को दखल है मैं कोशिश करूं, आदमी की मौत जो मुकर उसने आनी है इसका माना ये नहीं कि पानी पीना छोड़ दे, खाना खाना छोड़ दे, जबर से सांस लेना छोड़ दे, तो वक्त पर मौत आनी है ना, अल्लाह ने मुकल्लफ किया है उन्हें सांस भी लेना है खाना भी है पीना भी है ये सब कुछ करना है, लेकिन मौत का वक्त वही है जो खुदा ने मुतय्यन फरमा दिया, इज़ा जा अजलहुम ला यस्ताखिरून सा'अतन वला यस्तक़दिमून, जब मौत का वक्त आ जाए ना एक सेकंड पहल हो सकती है ना एक सेकंड ताखीर हो सकती है, मेहनत करें लेकिन ये न समझे कि नतायज का मदार हमारी मेहनत पर है, जो अल्लाह पाक ने मुतय्यन फरमा दिया अल्लाह अता फरमाए कि मेहनत हमें करनी चाहिए। तो तालिबी ने दुनिया के लिए क्या ज़ाब्ता बयान फरमाया, अल्लाह जितना चाहते हैं उतना देते हैं और जिसको चाहते हैं उसको देते हैं, सुम्मा जालना लहू जहन्नम आखिरत के लिए काम करता नहीं था इसलिए हम जन्नत इसको देते नहीं है, मौत के बाद जहन्नम में डाल देंगे, यसलाहा मज़लूम मज़मूम मदहूरा ये जहन्नम में जाएगा, मलामत भी होगी और जलील भी होगा, इज्जत के साथ नहीं जिल्लत के साथ ये जहन्नम में जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक बड़ी अजीब बात कुरान करीम में फरमाई है, आपका वास्ता भी पड़ता है मेरा वास्ता भी पड़ता है, मेहमान आप भी बनते हैं मेहमान मैं भी बनता हूँ, आना जाना लगा रहता है, और कुरान करीम अल्लाह ने एक अजीब मिजाज फरमाया है और आले जन्नत और जहन्नम की बात की है ना, पर मैं वसीत الذين كفروا الى جهنم زمرا حتى اذا جاءوها فتحت ابوابها, और जब जन्नत की बात की है वसीत الذين كفروا الى جنات زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها, अजीब बात फरमाई है ये, जब जहन्नम वालों को जहन्नम के पास लाएंगे तो दरवाजे खोल देंगे और जब जन्नत वालों को लाएंगे तो दरवाजे पहले से खुले पड़े होंगे, जहन्नम का दरवाजा बंद होगा, जहन्नम में गया दरवाजा फिर बंद, अगला आया दरवाजा बंद है खोला जहन्नम में डाला और फिर बंद, इसकी मिसाल कोलमा देते हैं जैसे जेल होती है, जब जेल में मुजरिम जाए ना तो उसके जाने से पहले दरवाजा बंद होता है, जाता दरवाजा खुलता है अंदर दाखिल के फिर बंद करते हैं, मेहमान खाने का असूल अलग होता है और जेल खाने का असूल अलग होता है, बाद लोग मेहमान बनाकर लाते हैं और असूल जेल खाने वाला करते हैं, जब मेहमान आए उसके आने से पहले दरवाजा खोलना चाहिए बंद करना चाहिए, हमारे क्या होता है मेहमान आ जाता है वो दरवाजे पे दस्तक देता रहता है और फिर दरवाजा खोलते हैं, जब मेहमान इतना देखकर आया है आपको उसके आने से पहले आपको दरवाजा खोल देना चाहिए ना, वो मुलजम तो नहीं है मेहमान बनकर आया है, अल्लाह ने मिसाल जितना देखो प्यारा समझाया है, अगर इंसान को बात समझ आए और आप अपने तबीयत और जौक से ही बात पूछो, अगर आप किसी के मेहमान बन के जाए और आपको दरवाजे पे दस्तक देनी ना पड़े, आपके जाने से पहले दरवाजा खुला हो कुर्सी लगी हो चारपाई बिछी हो और आपके जाने पर मेहमान फौरन बैठा मेजबान, तो कदर खुशी होती है, और बता कर जाए और दरवाजा बंद हो खटकाते रहे आदमी का दिल करता है दोबारा मैं सुबह से कभी ना, हम अचानक नहीं आए बता कर आए हैं फिर भी हमारे साथ ये सलूक इसने किया है, तो मेहमानों के साथ जेल वाले मुलजमों का सलूक करना ये मुसलमान को जेब नहीं देता। तो एक तालिबीन दुनिया है और नंबर दो तालिबीन आखिरत है, तालिबीन आखिरत के लिए अल्लाह पाक ने बात फरमाई है, वमन अराद अल आखिरत वसअलहा सायहा वहुवा मुमिनुन फ उलाइका कान सायहुम मशकूरा,
اللہ نے کتنی پیاری بات فرمائی ہے اور طالب آخرت کے ساتھ کتنا ہمدردی کا اظہار فرمایا ہے. ایک آدمی طالب آخرت ہے, محنت بھی کرے اور اس کو آخرت نہ ملے, طالب دنیا کو آخرت نہ ملے, یہ تعجب کی بات نہیں ہے. وہ تو آخرت کے لیے کام کرتا ہی نہیں تھا. اگر آخرت اچھی نہیں ہے اس پہ کیا تعجب ہے؟ ایک آدمی آخرت کے لیے کام بھی کرے اور پھر بھی آخرت نہ ملے تو پھر تعجب ہے نا. ایک آدمی نماز نہ پڑھے اور جنت نہ ملے, یہ انوکھی بات نہیں ہے. نماز پڑھے اور پھر بھی نہ ملے, یہ تعجب کی بات ہے. روزہ نہ رکھے اللہ راضی نہ ہو, یہ بات عجیب نہیں ہے. لیکن روزہ رکھے اللہ پھر بھی راضی نہ ہو, یہ بات عجیب ہے. ایک آدمی نہ پڑھے اور پاس نہ ہو دکھ نہیں ہے, پڑھے اور پھر فیل ہو پھر آدمی کو دکھ ہوتا ہے. اللہ نے کس قدر شفقت کا معاملہ فرمایا, طالبین نے آخرت کے ساتھ ان کو شرطیں دی ہیں. تم اعمال کرو گے آخرت کے لیے, کرو گے محنت بھی کرو گے. اللہ نہیں چاہتا کہ تیری محنت ضائع ہو, اللہ نہیں چاہتا ہماری محنت برباد ہو. اس کے ضابطہ کیا بیان فرمایا, وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ, جو آخرت کے لیے کام کرے وہ تین باتوں کا خیال کرے. نمبر ایک, اس کی نیت ٹھیک ہونی چاہیے. نمبر دو, عمل اس کا ٹھیک ہونا چاہیے. نمبر تین, عقیدہ اس کا ٹھیک, عمل سنت کے مطابق ہونا چاہیے. نمبر تین, عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے. یہ تو قرآن کریم میں فرمایا, لیکن اگر آپ غور کریں گے ومن اراد الاخرہ, اس کو علماء اچھی طرح سمجھتے ہیں, عوام کو شاید تھوڑی سی دقت ہو. ومن اراد الاخرہ وسعى لها سعيها وهو مؤمن, یہ وہ مؤمن پورا جملہ, یہ حال ہے, ذوالحال اس کا کیا ہے, من اراد الاخرہ وسعى لها, معلوم ہوا ہے یہ عقیدہ بات بھی نہیں ہے بلکہ عقیدہ کل کلی کے ساتھ متصل کرتا ہے. کام آخرت کے لیے کرے وہو مؤمن, وسال سایہ وہو مؤمن, ارادہ اور عقیدہ ساتھ ہونا چاہیے, عمل اور عقیدہ ساتھ ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ پہلے نیت پھر عقیدہ, پہلے سعی پھر عقیدہ. اللہ نے اس مسئلے کو حال اور ذوالحال سے بیان فرمایا ہے یہ بتانے کے لیے کہ آدمی کا عقیدہ ٹھیک ہو, نیت ٹھیک ہو, عمل سنت کے مطابق ہو, اللہ اس کے اعمال کی قدر کرتے ہیں. تو طالب نے آخرت کا بات سمجھائی ہے, نمبر ایک تمہارا عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے, نمبر دو تمہاری نیت ٹھیک ہونی چاہیے, اور نمبر تین عمل سنت کے مطابق ہونا چاہیے. یہ بات کریں گے اور سمجھائیے قرآن کریم میں جب بات ہمیں ذرا توجہ رکھنا. ممن اراد الاخرہ, پہلے کس کی بات کی ہے, ارادے کی, نیت کی. پھر کیا فرمایا, وسعى لها سعيها, عمل سنت کے مطابق. میں بعض بات کیا تو طلبا کے لیے, عوام تو سمجھے لیکن طلبا کے لیے تو وسعى لها سعيها, یہ سعی مفعول مطلق ہے, سعى کے لیے خاص قسم کی سعی. وہ مخصوص سعی کیا ہے, جو بمطابق سنت ہو, اس کا میں ترجمہ کر رہا ہوں, وسعى لها سعيها, اور عمل اس کا سنت کے مطابق ہو. اب دیکھو پہلے نیت ہے پھر عمل ہے, وہ بظاہر بندہ سمجھتا ہے ایمان کا تیسرا نمبر ہے, حالانکہ ایمان کا نمبر تیسرا نہیں ہے, ایمان کا نمبر پہلا ہے. یوں نہیں فرمایا من اراد الاخرہ وسعى لها سعيها وآمن, یہ نہیں فرمایا وہو مؤمن, فرمایا وآمن کہتے تو کچھ گنجائش شاید بن جاتی. یہ ایمان کا نمبر آخر ملا ہے شاید, اگرچہ وہ یہ ترتیب کے لیے نہیں آتی, مطلق جمع کے لیے آتی ہے, لیکن اللہ نے وہو مؤمن فرمایا, یہ ہمارے مسئلے کو حل کر دیا کہ من اراد الاخرہ وسعى لها سعيها وهو مؤمن, یہ آمن بعد میں نہیں ہے, ہوا مؤمن ہے, یہ ارادہ بھی ہو عقیدہ بھی ہو, عمل بھی ہو عقیدہ بھی ہو. معلوم ہوا کہ اگر آدمی طالبین آخرت ہے اس کو تین باتوں کا اہتمام کرنا چاہیے, نمبر ایک عقیدہ ٹھیک ہو, نمبر دو عمل سنت کے مطابق ہو, نمبر دو نیت ٹھیک ہو, اور نمبر تین عمل سنت کے مطابق ہو. اب دیکھو قرآن نے کیسی ترتیب بتائی ہے, پہلے عقیدہ ہے یا پہلے عمل ہے, اچھا پہلے عمل ہے یا عمل کی نیت ہے, نیت ہے, اور آخر میں کیا ہے, ترتیب کیسی بتائی ہے, پہلے عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے, پھر نیت ٹھیک ہونی چاہیے, پھر بعد میں عمل ٹھیک ہونا چاہیے. عقیدہ بھی ٹھیک ہو, نیت بھی ٹھیک ہو, اور عمل بھی ٹھیک ہو. عمل کے ٹھیک ہونے کا مطلب کیا ہے, عمل سنت کے مطابق ہو. فاولائک مشکور, اللہ فرماتے ہیں تین چیزوں کا اہتمام کرو پھر ہم تمہاری محنت کی قدر کریں گے, پھر ہم تمہاری کوشش کی قدر کریں گے. اس ایک چھوٹا سا مسئلہ سمجھ لیں اور سوال جواب کے انداز میں سمجھ لیں, اب آپ بھی سمجھ لیں اور سمجھنے کی کوشش کریں, آپ سمجھتے رہیں گے عقیدے کو باتیں تو دماغ میں آتی رہے گی. اگر میں طلبا کے لیے عرض کرتا ہوں, دیکھیں ہمارا عقیدہ ہے انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں روح کے تعلق کے ساتھ زندہ رہے,
हमारा अकीदा है अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में रूह के ताल्लुक के साथ जिंदा है। जो लोग जिंदा नहीं मानते वो इसके खिलाफ कुरान की आयत पेश करते हैं। कुरान की आयत क्या है? वस्सलामु अलैया यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या। देखो ईसा अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं, वस्सलामु अलैया यौम अमूतु व यौम उबअसु, कहते हैं मुझ पर अल्लाह की सलामती है जब मेरे ऊपर मौत आएगी और जब मैं जिंदा होऊंगा। मालूम है कि कब्र में जिंदा नहीं है, कयामत के दिन जिंदा होंगे। तुम कहते हो कब्र में जिंदा है और कुरान कहता है वो कयामत को जिंदा होंगे। ये बेइज्जत कब होगी, कब्र में या कयामत को? जो मुर्दे दोबारा खड़े किए जाएंगे कब खड़े किए जाएंगे, कब्र में या कयामत को? कयामत को। कुरान क्या कहता है, वसलामु अलैहि यौम जिस दिन मरूंगा और जिस दिन मैं जिंदा खड़ा होगा। कुरान कहते हैं नबी कयामत को जिंदा खड़ा होगा और तुम कहते हो कब्र में जिंदा है। हमने कहा ये इस बात की अलामत है, इतराज वो करता है कि जिसको नाक नहीं आती, है कि जब अरबी इबारत में फेल हो फिर जुलहाल हो फिर हाल हो, तो जुलहाल और हाल का जो फेल होता है ना उसका जमाना एक होता है, जमाने में फर्क नहीं होता। आप हजरात कहते हैं जा अली सैदुन राकिबा, ये भी में है ना जा अली सैदुन राकिबा, मेरे पास जैद आया सवार होकर। वो तर्जुमा दस्तगाह में है मेरे पास जैद आया इस हाल में कि वो सवार था, ये तर्जुमा कर ये मतलब नहीं है कि जब उठे हैं तो अब जिंदगी मिली है, ना ना, ये बेशक और हयात इकट्ठे है। आप बताओ जब हाल और फेल का जमाना एक है तो आपने कैसे मान लिया कि नहीं जी पहले मुर्दा जो उस वक्त जिंदा हो गए, ना जिंदगी पहले से है। फर्क क्या थी कि पहले जिंदगी वो थी जो नजर नहीं आ रही थी और अब जिंदगी वो है जो नजर आ रही थी। पहले जिंदगी वो थी जो नजर नहीं आ रही थी पर अब जिंदगी वो है जो नजर आ रही है। पहले हयात बातनी थी अब हयात ज़ाहरी है, पहले हयात मख्फी और पोशीदा थी अब हयात वाज़िया है। ये माना नहीं था कि हयात थी नहीं। खैर मेरी बात सुन जा रहा था, मैंने बाबा मुमिन पे बात की है कि आपको बात समझ आ जाए। नंबर एक अकीदा ठीक हो, नंबर दो नियत ठीक हो, नंबर तीन अमल सुन्नत के औलाद का नसाज मशकूरा। अगर अकीदा ठीक हुआ, अगर नियत ठीक हुई, अगर अमल ठीक हुआ तो फिर मैं तुम्हारे इस अमल की कदर करूंगा। कदर और होता है अजर और होता है, कदर और होता है अजर और होता है। अब कदर और अजर में फर्क क्या है? कदर कहते हैं प्रोटोकॉल को, इख्तियारात को, अजर कहते हैं उजरत को, मजदूरी को, तनख्वाह को। तनख्वाह और चीज है, प्रोटोकॉल और चीज। आपके वजीर आला पंजाब की तनख्वाह वो फैक्ट्री के जीएम से कम होती है,
जीएम की तनख्वाह ज्यादा होती है और वजीर आला की तनख्वाह कम होती है, लेकिन प्रोटोकॉल जितना ही वजीर आला का है वो पूरे पंजाब के जीएम मिल जाए तो तब भी नहीं है। प्रोटोकॉल और चीज है और अजर और चीज है। ये तो शायद दुनियादार को समझ आए, जो मौलवी को जल्दी बात समझ आती है ना, मौलवी की तनख्वाह ना भी हो जो प्रोटोकॉल उसका होता है वो दरस कर रही होता। आप समझ आ गए? बसावत आपने देखा वो तो कहते मैं तो तनख्वाह लेते नहीं हूँ, मुदरस कितनी है 15,000, लेकिन जो जा रहा है इसके मुदरस के तो नहीं है ना। मुदरस मौलवी को निकालना चाहे तो मुदरस सवाल कर सकते हैं और मौलवी करना चाहे तो फिर ये कहते हैं प्रोटोकॉल। ये बात है, अब तो मिसाल समझ आ गई। मैं बात को समझा रहा हूँ, कदर और है अजर। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया नियत अकीदा अमल ठीक हुआ तो मैं अल्लाह अजर दूंगा, पर मैं अल्लाह कदर करूंगा। मैं अल्लाह कदर का जो मकाम है वो अजर का नहीं है, कदर और चीज होती है अजर। इस पर एक तशरीह समझे ताकि बात समझ आए। हदीस मुबारक में है, मन तमस्सक बिसुन्नति इन तफसाद उम्मती फलो अजर मियादि शहीद। जो शख्स उस दौर में सुन्नत पे अमल करे जब लोगों ने सुन्नत को छोड़ दिया, फसाद उम्मत के दौर में सुन्नत को जिंदा करे, अल्लाह एक सुन्नत के जिंदा करने पर 100 शहीद का अजर अता करता, 100 शहीद का अजर अता फरमाते हैं। अब एक बंदा इसे गलतफहमी के अंदर मुब्तला हो गया कि जब एक सुन्नत पे जिंदा करने पर 100 शहीद का अजर है तो मुझे शहीद होने की जरूरत क्या है? अगर मैं शहीद होगा तो एक का अजर मिलेगा ना, और यहाँ रहकर सुन्नत जिंदा करूंगा तो फिर 100 का अजर मिलेगा, तो मैं बेवकूफ हूँ एक का अजर हूँ? बेहतर है कि शहीद ना हूँ और रोजाना में 1,000 शहीदों का अजर दे। 10 सुन्नत जिंदा करेगा तो 1,000 का अजर मिल जाएगा ना। अब ये लोग कुछ कालात पैदा होते हैं, हमने का बात समझे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तमस्सा का भी सुन्नती इन तफसाद उम्मती फलहु अजरु मियाति शहीद फलहु कद्रु मियाति शहीद फलहु अजरु मियाति शहीद। ये फरमाया तो 100 शहीद का अजर मिलेगा, ये नहीं फरमाया कि 100 शहीद का प्रोटोकॉल मिलेगा। 1,000 शहीदों का अजर एक तरफ हो, एक शहीद के प्रोटोकॉल के बराबर नहीं है। कयामत के दिन जब जन्नत में जाएंगे और जन्नत में जाके अल्लाह फरमाएंगे शहीद से क्या चाहिए, तो क्या कहेगा? मुझे फिर दुनिया में भेजो, कहेगा फिर दुनिया में भेजो। ये गैर शहीद नहीं कहेगा मुझे दुनिया में भेजो, ये शुक्र करेगा मैं जन्नत में आ गया हूँ। वो कहेगा मुझे भेजो, क्यों? वो कहेगा अल्लाह जो तेरे रास्ते में करते वक्त लज्जत आई थी ना वो तेरी जन्नत में नहीं है, मैं चाहता हूँ फिर मुझे भेजो। क्यों? हदीस जो शहीद का प्रोटोकॉल है ना, जो शहीद का एजाज है, उस एजाज की वजह से वो चाहते हैं मैं फिर जाऊं। ये शहीद की कदर है, ये शहीद का अजर है। मैं एक हदीस मुबारक आपने पढ़ी होगी, रसूलुल्लाह ने फरमाया कि क़यामत के दिन जब इस उम्मत के शुहदा आएंगे, अगर रास्ते में हजरत इब्राहिम खलील अलैहिस्सलाम जैसा नबी भी होगा ना, तो फरिश्ते फरमाएंगे कि आप रास्ता छोड़ दें, हजरत की उम्मत के शहीद आ गए। इसका मतलब ये नहीं ये शहीद नबी से बढ़ गया है, ये इसकी जुज़वी फजीलत है। ये क्या है? ये इसकी जुज़वी फजीलत है। इसका मतलब ये नहीं कि ये शहीद नबी से बढ़ गया है। अब इसका प्रोटोकॉल है या अजर है? क़यामत के दिन एक शहीद 70 उन आदमियों की सिफारिश करेगा जिन पर जहन्नम वाजिब है, ये अजर है या कदर है? ये प्रोटोकॉल है, इसका ताल्लुक तनख्वाह से नहीं होता, इसका ताल्लुक तनख्वाह से नहीं होता, खुशी इख्तियार से होता है। अजर और होती है, कदर और। ये कभी अजर और कदर बंदों को समझ नहीं आती ना तो बंदे उलझन के शिकार हो जाते हैं। अल्लाह हमें ये बातें समझने की तौफीक अता फरमाए। आपके माशरे में एक बंदे के पास 1 करोड़ का बैंक बैलेंस मौजूद है और एक बंदे का बैंक है ही नहीं, बैलेंस तो बाद की बात है ना, उसका अकाउंट ही नहीं है, लेकिन जो उसकी इज्जत है वो 1 करोड़ वाले की नहीं है। पैसा उसके पास है, कदर उसकी है, माल इसके पास है, इज्जत उसकी है, कदर और होता है, अजर और होता है। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया मैं तुम्हें अजर दूंगा, बल्कि फरमाया कि मैं इनकी कदर करूंगा। इस में बड़े अजीब अंदाज में बात समझाई है। मैं इसलिए कहता हूँ अकाबर पढ़ो मैं जुबान की कदर करो, अकाबर पढ़ो मैं जुबान के रूम को पढ़ो। हम ना रूम पढ़ते हैं, अगर पढ़ ले तो समझ नहीं आते, हम अकाबर के रूम पढ़ते नहीं है, अगर पढ़ ले तो फिर समझ नहीं आते, तो फिर अकाबर की हम कदर कहाँ से करेंगे? अगर मोहम्मद मौला तावे हम मौला फरमाते हैं बगदाद में कहत पड़ा
खाद कमाना पानी नहीं है, खाद साली है, पानी फसलें कहां से हुई। एक देहात का आदमी वो अपने गांव से निकला और अपने गांव से छप्पड़ का या खाल का या किसी तालाब का पानी लिया और खड़े में डाला मटके में और बादशाह के दरबार में पहुंचा। उसके जेब में ये था, खाद साली पड़ गई है, बादशाह सलामत प्यास से मरने होंगे, मैं जाकर अपने बादशाह की खिदमत में मैं अपने बादशाह की खिदमत में जाके पानी पेश करता हूँ। जो बादशाह के दरबार में पहुंचा, कहा जी आपकी खिदमत में खड़ा पानी गलाया। बादशाह समझ गया ये आदमी बहुत मान से मोहब्बत करता है, लेकिन बेचारे की अक्ल थोड़ी है, ये बादशाहों को समझ का नहीं है, इसलिए समझा कि हम प्यासे हैं तो शायद बादशाह भी प्यासा होगा। बादशाह ने कहा भी इनसे ये घड़ा पानी का ले लो और ये खजाने में रखो और इसके मटके को हीरे जो आलात सोने और चांदी से भर के इसको दे दो। मुझे आदमी बड़ा खुश हुआ कि मैं भूखे बादशाह प्यासे के काम आया हूँ तो बादशाह ने मुझे कितना दिया है। लेकिन बादशाह ने अपने एक वजीर को बुलाया और उसने कहा ये जिस रास्ते से आया है इस रास्ते से वापस न जाए, जिस रास्ते से आया इस रास्ते से वापस, जिसको वापसी में हमारे चश्मे दिखाओ, जिसको हमारे बारात दिखाओ, जिसको हमारी नहर दिखाओ, जिसको हमारा भी गला डेरा डेरा दिखाओ। जब उसको अपने सर पे मटका जो आयात तो आया हुआ है वो खुश खुश मटक मटक के जा रहा था कि मैंने बादशाह को पानी दिया है और बदले मुझे बादशाह ने सोना चांदी दे दिया। जब कोई बादशाह के बागात पे गुजरा वो देहाती पसीना पसीना हो गया, उसके जेब में बात आई कि बादशाह को तो मेरे पानी की जरूरत ही नहीं है, ये जो बादशाह ने मटका मुझे दिया है जवाहरात का भर के ये पानी के बदले में नहीं दिया, ये तो बादशाह ने खुश होकर मेरे इस नेमत की कदर की है और मुझे बादशाह ने नवाज दिया है। अब मटके पानी का अजर और होता है और मटके पानी की कदर और होती है, ये अजर नहीं था बादशाह की कदर, ये अजर नहीं थी बल्कि बादशाह की तरफ से कदर थी। हजरत अली ने जी जुमला फरमाते हैं जब शाह कदर करे तो मटके पानी के बदले में जो जवाहरात देता है और जब शाहों को शाह कदर करे तो जब वो नहीं उसे देता है। फिर हदीस में आता है मुझे मसला पूछा कि आप कहते हैं कि अंबिया बशर होते हैं, मैंने कहा जी हाँ। उसने कहा हदीस से साबित है कि नबी बशर नहीं होते, मैंने कहा वो क्यों, ये बताएं आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत देखी है, मैंने कहा देखी है, रसूलुल्लाह सल्लम ने जन्नत देखी है, मैंने कहा देखी है। कहते हैं हदीस के में जन्नत की सिफत क्या है, हदीस पर जन्नत से वो ये है माला ऐनुन रात जिसको आंख ने देखा नहीं है, वला उज़ुनुन समियत कान ने सुना नहीं है, वला खतर अला क़ल्ब बशर और बशर के दिल की खटकी भी नहीं है, तो बशर कौन है जिसने जन्नत देखी है। बशर तो जन्नत का तसव्वुर भी नहीं कर सकता, तो जिसने देखी है वो तसव्वुर नहीं कर सकता, उसको तसव्वुर से ऊपर का मतलब तस्दीक का हासिल है। और आप तसव्वुर की बात करते हैं, अगर हुजूर बशर होते तो जन्नत कैसे देखते, सवाल समझ आया आदमी समझ तो बड़ा इल्मी सवाल। मैंने कहा जन्नत किसी को दी है माला ऐनुन माला ऐनुन रात ना आपने देखी हो वाला हुजूर समिया मैंने तो सुनी है, तो फिर जन्नत ना हुई ना। जन्नत की सिर्फ क्या है कान में, मैंने कहा हमने तो सुना है जन्नत क्या है, तो फिर जन्नत ना हुई ना, हमने सुन तो लिया। अब थोड़ा फंस गया, ये क्या हुआ, मैंने कहा तुम बात समझे नहीं हो, रसूलुल्लाह जो फरमाया ना अला बशर, इस बशर से मुराद मैं और तू है, इस बशर से मुराद रूह नहीं है। तुम्हें धोखा लगता है तुम समझते हो कि सारे हम जैसे बशर होते हैं, अल्लाह समझाना चाहते हैं मेरी जन्नत वो है आम इंसान ने ना उसको देखा है, ना आम इंसान को सही तरह सुन के समझ सकता है, ना आम इंसान उसका तसव्वुर कर सकता है, मेरी वो जन्नत बात समझ ले मेरी वो जन्नत। ये मतलब नहीं है कि कोई बशर उसमें जा ही नहीं सकता, इसका मतलब ये था कि कमूनी बात फरमाई है, आम आदमी के बस में हमारी जन्नत को समझना नहीं है, इसका मतलब तो कोई भी नहीं समझ सकता। ये बात बिल्कुल बेजा है, ये बात बिल्कुल बेजा है। तो मैं यहाँ अर्ज कर रहा था कि एक अल्लाह कदर करे और एक बंदा कदर करे, शाह कदर करे तो मटके पानी के बदले में जवाहरात देता है और जब शाहों का शाह कदर करे तो वह इंसान के छोटे अमल के बदले में वो नेमत देता है जिसके इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता।
कदर और होती है, अजर और होता है। इस पर मैं एक मिसाल और दे देता हूँ ताकि बात अच्छी तरह आपको समझ आए। कोई आदमी गवर्नर हाउस में काम करे और 1000 रोजाना उजरत लेकर गवर्नर हाउस के अंदर वहाँ चूना करे, सफेदी करे, वहाँ टैले लगाए काम करे। अब बताओ, और जब काम मुकम्मल हो जाए गवर्नर देख करके भैया रंग किसने किया है, ये डिस्टम्बर किसने किया है, और जो फलाने लिया है, उन्हें कहते असर के बाद हमारे साथ लाल में बैठ के चाय पिएगा। ये अजर है, ये मजदूरी है, ये क्या है? वो पूरे गांव में आकर ये नहीं बताएगा कि मैंने 1000 महाना गवर्नर के महल में तनख्वाह ली है, वो पूरे मुल्क को बताएगा मैंने गवर्नर के साथ बैठ के चाय पी है। अजर नहीं बताता, कदर बताता है। अजर और चीज होती है, कदर और चीज होती है। और जब मजदूरी रह रहा होता है ना, उसकी कोई बात सुनता, और जब उसकी कदर हो ना, अखबार पे फोटो छप दे, मैं छाप दी थी, कहीं आप नहीं होना है, ये आपकी गवर्नर से कोई तल्लुक रहा था, हमारा काम को करा दो, उन्हें कोई तल्लुक रहा था, नहीं चाय पी थी, तल्लुक नहीं है हमारे, सिर्फ हमने चाय पी है। हमारे भी ऐसे होता है, हमारे नतीश रमजान को हमारे एमएलए यहाँ पर आए तो उन्हें यहाँ सामने फुलका यहाँ कर दिया। अब कई साथ मेरे पास है, तुम्हारे बड़े तल्लुक मैं पुत्र को ठीक करा दे, मैं कहते मैं बोल बांध लें तो पुत्र ही भर्ती करा रहे, मैंने कहा पुल बन जाने दो फिर आपको बेटा ही भर्ती करा देंगे। तो लोग समझे कि एमएलए मिलने के लिए आया ना, इसके माने तल्लुक बहुत गहरा है। बात समझ आ गई? अजर और होता है, कदर मशहूरा। एक तालिबीन दुनिया है और एक तालिबीन आखिरत है। अल्लाह पाक हमको तालिबीन दुनिया की बजाय दुनिया में रहते हुए तालिबीन आखिरत बनाए। दुनिया में रहते हुए हमें तालिबीन आखिरत बनना है, दुनिया से निकल कर तालिबीन आखिरत नहीं बनना। कश्ती पानी के अंदर ही रहती है और पानी से बचती है, समझ आ रही है? वो पानी से बाहर नहीं निकलती, खुश्की में नहीं जा सकती, रहती पानी में ही है, लेकिन सुराख बंद तो पानी से बचती है। जब सुराख हो जाए कश्ती बर्बाद हो जाती है। तालिबे दुनिया दुनिया में रहे और सुराख ना हो, अल्लाह इसको बचा लेते हैं, और जो सुराख हो जाए फिर ये बर्बाद होता है। तो दुआ करें अल्लाह उन सुराखों से बचाए जिससे कश्तियां बर्बाद होती है, अल्लाह उन सुराखों से बचाए जिससे अहलुल्लाह भी उन सुराखों से तबाही के दाने पर पहुंच जाते हैं। अल्लाह मुझे भी और आप सबको तालिबे आखिरत बनाए और तालिबे दुनिया से बचाए। मैं और आप दो बातों का एहतमाम करें, इस बात की पूरी कोशिश करें हम इस हाल में मरे हमारे जिम्मे किसी का कोई हक ना हो। एहतमाम करेंगे ना इंशाल्लाह, एहतमाम करो। और ये बयान आदमी को अमन की नीयत से सुनने चाहिए, किसी का हक देना है उसको दे दो, गाली दी है माफी मांग लो, ज्यादती की है तौबा करो, अल्लाह का फजल फरमा दे। नंबर दो, अपनी औलाद के दुनिया के मुस्तकबिल का हम नहीं कहते फिक्र न करो, लेकिन मौत के बाद वाले मुस्तकबिल का फिक्र ज्यादा करो। इसलिए अभी से नियत करो कि जिनकी औलाद है उन अपनी औलाद को मदारस में दाखिल कराओ, इनको दीन पढ़ाओ, इनको मुतवज्जे करो, इंशाल्लाह दुनिया भी बना देंगे, अल्लाह आखिरत भी बना देंगे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुरूद पाक पढ़ो। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
اللهم بارك على محمد
وسلم على آل محمد كما باركت على إبراهيم على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. हमारे मखदूम मौलाना बशीर अहमद कलियार जी ने मजदूम उनकी बड़ी बेटी अस्पताल में दाखिल है इमरजेंसी में, उनके लिए तमाम अहबाब दुआ फरमाए अल्लाह जितने मुसलमान बीमार है सबको सेहत अता फरमा। या अल्लाह हमारे रूहानी जिस्मानी तमाम बीमारियों से अल्लाह को सेहत अता फरमा। या अल्लाह हमारे जिस्म को भी साफ फरमा दे, हमारे रूह को भी साफ फरमा दे। अल्लाह हमारे जाहिर और बातिन का तस्किया फरमा दे, अल्लाह हमारे जाहिर और बातिन को साफ फरमा दे। या अल्लाह हमें रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा। या अल्लाह फिर हमारी खिदमत को अपने करम से कबूल फरमा। या मौला करीम इतने मुसलमान सैलाब के सद में है सबकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह उसकी हिफाजत फरमा। या मौला उनकी हिफाजत फरमा, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा। या अल्लाह इस्लाम और पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, इस मुल्क को अमन और ईमान का गवारा बना। या अल्लाह इस्लाम और सलामती का मरकज बना। या अल्लाह जो पाकिस्तान के बदखा है उनको हिदायत अता फरमा, जिनके मुकद्दर में हिदायत नहीं या अल्लाह उनको चुन चुन के खत्म फरमा। या मौला करीम तो हम सबसे राजी हो जा। या अल्लाह तो हम सबसे राजी हो जा। या अल्लाह अपने नाम की लज़्ज़त अता फरमा, अपने नाम की हलालत अता फरमा, अपने नाम की बरकतें अता फरमा। अल्लाह तो अपना बना दे, गैरों से अल्लाह तो हमें बचा ले। या अल्लाह तो अपना बना दे, हमें गैरों से बचा ले। या अल्लाह हम तुझ से तेरी साथ को मांगते हैं, तुझ से तेरे इनामात को मांगते हैं, तुझ से तेरे करम और रहमतों को मांगते हैं, तुझ से तेरे फजल को मांगते हैं। या अल्लाह तुम्हें अता फरमा दे। या अल्लाह जितने हजरात तशरीफ लाए हैं इन तमाम कामों को कबूल फरमा दे। या अल्लाह इस मरकज की तामीर शुरू है अपने करम से खजाने गैब से असबाब अता फरमा दे। या अल्लाह खजाने गैब से असबाब अता फरमा दे, अल्लाह के खजाने गैब से असबाब अता फरमा दे। या अल्लाह जितने मुसलमान हाजत मंद है तमाम की जायज हाजात पूरा फरमा, मुश्किल को दूर फरमा, जरूरियात अपने कर्म से को मुकम्मल फरमा दे। या मौला करीम हम सबकी हाजात को पूरा फरमा। या उठने वाले हाथों को अपने कर्म से कबूल फरमा, जो खैरत तेरे को अंदर में मानी हमें अता फरमा, जिन शुरू से तुम्हें मानी है या अल्लाह सबकी हिफाजत फरमा। वान पर मुस्तान वालेकुम बला वला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अलियुल अजीम صلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وآل أصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله ساتي على هذا وبارك الله ساتي على هذا بارك الله ساتي على هذا جگہ دیتے ہیں آپ کی کچھ جگہ دیتے ہیں جگہ دیتے ہیں बाकी साथ बोलो ना पीछे में जगह देते जो बैठ वाले साथी कई बार शिकार जी नौ यहाँ ना पहुँचे ना या रुमाल रख लिया नौ हाथ पर ना ये रुमाल रख लो जो ना पहुँचे क्या रुमाल रख लिया तो मुझे रुमाल दो रुमाल जी चलो इस पर रखा तो मैं तौबा करता हूँ कुफर से शिर्क से बिदअत से गिबत से तमाम जाहिरी और बातिनी गुनाहों से। मैं वादा करता हूँ पांच वक्त की नमाज पाबंदी से अदा करूँगा, रमजान के रोजे अदा करूँगा, ज़कात की ज़कात फर्ज भी अदा करूँगा, हज फर्ज भी अदा करूँगा, पूरी जिंदगी सुन्नत के मुताबिक चलने की कोशिश करूंगा। या अल्लाह तुम मेरी दुआ और तौबा को कबूल फरमा। मैं दाखिल होता हूँ सिलसिला चिश्तिया कादिया नक्शबंदिया सुरंगबंदिया में। या
اللہ قیامت کے دن چاروں سلسلوں کے اکابر کے ساتھ میرا حشر فرما. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. یا اللہ جن حضرات نے بیعت کے نام پر توبہ کی ہے ان کی توبہ قبول فرما. یا اللہ ان کی برکت سے ہماری توبہ بھی قبول فرما. یا اللہ مولا کریم ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جن مقاصد کی بھی بیعت کی جاتی ہے وہ سارے مقاصد عطا فرما.